I am Kiranpreet Kaur from Makkar IELTS, and today the essay I'm going to discuss with you is a general training essay which was seen on the 11th January 2020 in India in the IELTS. In the past, people used to wear their traditional clothes depending on their culture. Nowadays, the trend is changing and people wear similar clothes. Is it a positive or a negative development? So this is the essay, and let's see how to go about it. The global era of today is all about choices. People are aware of fashions all over the world and are adopting whatever suits their fancy. This phenomenon is largely positive, although there is a downside to it as well. On the one hand, the main drawback of the trend to wear clothes not related to one's culture is that it erodes the cultural identity of nations. Many nations are known by their national dress. For instance, sari is the national dress of India and kimono is the national dress of Japan. These dresses are also linked to certain customs and traditions. If these attires are lost, the customs and traditions will also be lost. This situation can sometimes lead to violence when people fear a rapid loss of their identity and culture and intrusion of foreign language. Moreover, this has increased the generation gap between the young and old, with the young more accommodating of Western clothing while the old trying to retain their traditional clothing and lifestyle. On the other hand, there are countless advantages of this trend. To begin with, following a global lifestyle eliminates culture shock when people travel to other countries. In other words, people find it easier to adjust and accommodate when they travel or migrate because they were already dressing up in the same way beforehand. Secondly, this trend has had an impact on the economy as well. With a shift towards similar clothes like jeans and shirts, there has also been a spread of multinational clothing companies like Levi's and Lee's to developing nations, which has benefited the economies of both the developing and the developed nations. To add to it, this trend has reduced discrimination as people find it harder to judge someone's ethnicity based on their clothes. When people of global communities look similar, they find it easier to accept each other. It leads to better harmony among people. People feel united and work together for uplifting the global communities. People feel part of a global village and it makes them feel more confident. To sum up, the growing similarity in clothing has certain downsides, but considering its many advantages, it would be right to consider it a positive development overall. So this is the essay. Now I'll be translating it in Hindi and trying to say what I have said in the essay. इंट्रोडक्शन में ये क्वेश्चन के टॉपिक में ये ओपिनियन एसे में पूछा गया है कि आजकल लोग एक जैसे कपड़े पहनते हैं. पहले ट्रेडिशनल कपड़े पहनते थे अपने कल्चर के हिसाब से. क्या ये ट्रेंड पॉजिटिव है कि नेगेटिव है? क्या ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है कि नेगेटिव डेवलपमेंट है? आपकी राय पूछी गई है. इट इज़ एन ओपिनियन एसे. दिस इज़ वन टाइप ऑफ एन ओपिनियन एसे. क्या ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है कि नेगेटिव डेवलपमेंट है? तो इंट्रोडक्शन में मैंने लिखा है ग्लोबल एरा जो है इट्स ऑल अबाउट चॉइसेस. इसमें बहुत चॉइसेस हैं. पीपल को सारे फैशंस ऑल ओवर द वर्ल्ड की उनको जानकारी है और वो अडॉप्ट कर रहे हैं जो उनको अच्छा लग रहा है. ये जो फिनोमिनन है, ये जो चल रहा है, दिस ट्रेंड, ये लार्जली पॉजिटिव है. लार्जली पॉजिटिव मतलब ज़्यादा पॉजिटिव है, चाहे इसमें थोड़े से नेगेटिव्स भी हैं, चाहे इसकी थोड़ी सी डाउनसाइड भी है. तो ये जो मेरी इंट्रोडक्शन है, इसमें मैंने अपना स्टैंड ले लिया है कि ज़्यादा पॉजिटिव है, पर मैंने साथ में लिख दिया है कि थोड़ा नेगेटिव भी है. अब मैं अपने एस्से में नेगेटिव का एक पैरा भी बना सकती हूँ. अगर मैं यहाँ पे लिखती इट इज़ अ पॉजिटिव डेवलपमेंट, तो मेरे को पूरा एस्से पॉजिटिव पे लिखना है. अगर मैं यहाँ लिखती इट इज़ अ नेगेटिव डेवलपमेंट, तो मुझे पूरा एस्से नेगेटिव पे लिखना है. सो ऐसे ओपिनियन एस्से में जिसमें ये पूछा गया है इज़ इट अ पॉजिटिव और अ नेगेटिव डेवलपमेंट, आपकी ये जो थीसिस स्टेटमेंट है ये डिसाइड करती है कि आपका एस्से किस तरफ जा रहा है. क्या आपने इसमें बॉडी पैराग्राफ्स में क्या डालना है? पूरा नेगेटिव लिखना है, पूरा पॉजिटिव लिखना है,
ज़्यादा पॉजिटिव थोड़ा नेगेटिव के ज़्यादा नेगेटिव थोड़ा पॉजिटिव लिखना है। तो आपकी इंट्रोडक्शन डिसाइड कर रही है आपका एसे कैसा होगा। अब फर्स्ट बॉडी पैराग्राफ। ऑन द वन हैंड द मेन ड्रॉबैक ऑफ द ट्रेंड टू वेयर क्लोथ्स नॉट रिलेटेड टू वंस कल्चर इज दैट इट इरोड्स द कल्चरल आइडेंटिटी ऑफ नेशन। इसमें क्या है जो सबसे मेन ड्रॉबैक है कि जो लोग सिमिलर क्लोथ्स पहनते जो लोग अपने कल्चर के कपड़े नहीं पहनते उसका सबसे मेन ड्रॉबैक है कि इससे ना कल्चरल आइडेंटिटी जो नेशंस की है वो इरोड हो रही है, वो ख़त्म हो रही है। तो मैनी नेशंस जो है बहुत से नेशंस ऐसे हैं जो अपनी नेशनल ड्रेस की वजह से जाने जाते हैं। जैसे इंडिया, इंडिया की साड़ी इसकी नेशनल ड्रेस है। तो कोई साड़ी में आप लेडी देखते हो आप दूर से कह सकते हो कि ये इंडियन ड्रेस पहनी हुई है तो ये इंडिया की होगी। ऐसे किमोनो जापान की नेशनल ड्रेस है तो इसमें किमोनो में कोई लेडी है यू विल कम टू नो कि वो जापनीज़ है। और ये जो ड्रेसेस हैं सर्टेन कस्टम्स एंड ट्रेडिशन से भी लिंक्ड है। अगर ये अटायर्स ये साड़ी किमोनो ये बिल्कुल ख़त्म हो गए तो कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस भी इनके साथ जो जुड़े हुए हैं ख़त्म हो जाएंगे। और इससे कई लोग ना जो ये रैपिड जो चेंज आ रहा है इससे बड़े वो हो जाते हैं, घबरा जाते हैं और फिर उससे वॉयलेंस पे भी उतर आते हैं, कभी कभी उतर आते हैं और फिर फॉरेन कल्चर की इंट्रूजन उनको पसंद नहीं है तो इट कैन इवन क्रिएट वॉयलेंस इन द सोसाइटी एट टाइम्स। मोर ओवर इसके साथ जो एक नेगेटिव इफेक्ट है कि जनरेशन गैप बढ़ गया है। जो यंग जो है जो यंग लोग हैं वो ज़्यादा अकोमोडेटिंग है ये जो वेस्टर्न क्लोथिंग है पर ओल्ड जो है वो अपने अपने ट्रेडिशनल ड्रेसेस की तरफ ज़्यादा है तो आपस में उनके मतभेद ज़्यादा बढ़ गया। जनरेशन गैप मतभेद होता है यंग पीपल और ओल्ड पीपल के बीच में, उसको जनरेशन गैप कहते हैं। ऑन दी अदर हैंड, अब ये ऑन दी अदर हैंड जो मेरा है ना वर्डिंग इससे पता चल रहा है मैंने नेगेटिव ख़त्म कर दिया एक पैरे में, अब मैं पॉजिटिव के बाद की तरफ जा रही हूँ। ऑन दी अदर हैंड इसके बहुत सारे एडवांटेज है, काउंटलेस का मतलब है इतने एडवांटेज हैं जो गिने भी नहीं जा सकते। सबसे पहला एडवांटेज है कि ग्लोबल लाइफस्टाइल को फॉलो करने से कल्चर शॉक नहीं होता जब लोग दूसरी कंट्रीज़ में जाते हैं। अब सब एक जैसे कपड़े पहनते हैं, अब यहाँ पे इंडिया में बिल्कुल जैसे कपड़े पहनते हैं बाहर जाके देखेंगे कि स्कर्ट्स पहनी है और एकदम कल्चर शॉक हो जाता है लोगों को। पर अगर सब लोग पहले ही सेम क्लोथ्स पहनते हैं तो वो उनको कल्चर शॉक नहीं होता जब वो कहीं भी और जगह जाते हैं। दूसरे शब्दों में लोगों को ईजी लगता है एडजस्ट करना और अकोमोडेट करना अगर जब वो ट्रैवल करते हैं या माइग्रेट करते हैं क्योंकि वो पहले से ही वो कपड़े पहन रहे हैं। दूसरा जो इफ़ेक्ट है इस ट्रेंड का वो है इकोनॉमी पे। जब लोग सिमिलर क्लोथ्स पहनते हैं जैसे जीन्स एंड टी शर्ट्स है तो ये जैसे जीन्स एंड शर्ट्स है तो फिर इससे मल्टीनेशनल कंपनीज जो है वो उनका भी स्प्रेड हो जाता है। जो ये कंपनीज ऐसे कपड़े बनाती हैं जैसे लेवाइज एंड लीज है डेवलपिंग नेशंस में इनके भी आउटलेट्स आ जाते हैं और इससे ना दोनों देशों की इकोनॉमी को बेटर होता है, डेवलपिंग कंट्रीज़ का भी और डेवलप्ड का। डेवलप्ड का तो बेनिफिट होना है बिकॉज उनको उनकी चीज़ें बिक रही हैं और डेवलपिंग को ये है कि जब वो अपने आउटलेट्स यहाँ खोलते हैं इंडिया में खोलते हैं जैसे तो बहुत सारे लोगों को इनमें जॉब्स मिलती हैं। सो इट हैज़ बेनिफिटेड द इकोनॉमीज ऑफ बोथ। टू ऐड टू इट, अब ये टू ऐड टू इट जो है इसका मतलब है मैं पॉजिटिव लिख रही थी, मैं पॉजिटिव ही इस पैरे में ऐड करूँगी। दिस ट्रेंड ये जो ट्रेंड है कि एक जैसे कपड़े पहनने का इससे डिस्क्रिमिनेशन कम हो गई है क्योंकि लोग ना किसी को कपड़े देख के उसकी एथनिसिटी या वो कहाँ से आया वो नहीं जज कर सकते और ग्लोबल कम्युनिटीज़ के लोग जो सिमिलर दिखते हैं तो एक दूसरे को अच्छे से एक्सेप्ट कर लेते हैं, उनमें अच्छी हार्मनी होती है, तालमेल अच्छा होता है, पीपल यूनाइटेड फील करते हैं और इकट्ठे काम करते हैं ग्लोबल कम्युनिटी ग्लोबल सोसाइटीज़ की अपलिफ्टमेंट उनकी बेहतरी के लिए। तो ये पीपल जो हैं वो दे फील पार्ट ऑफ द ग्लोबल विलेज और इससे वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं। टू सम अप दिस, ये जो ग्रोइंग सिमिलैरिटी है क्लोथिंग की उसके कुछ नुकसान तो हैं पर अगर हम इसके एडवांटेजेस देखें तो इट वुड बी राइट टू कंसिडर इट ए पॉजिटिव डेवलपमेंट ओवरऑल। तो ओवरऑल ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है। नुकसान मैंने इंट्रोडक्शन में डाला था कि थोड़े नुकसान है पर ज़्यादा पॉजिटिव है, वही चीज़ कंक्लूजन में दोबारा कहनी है, कंक्लूजन में कोई नया पॉइंट नहीं कहना। आई होप दिस हेल्प्स एंड आई होप यू लाइक दिस एसे। दिस एसे वॉज एसे नंबर 162 इन माई बुक आइल्स GT एसेज एंड लेटर्स फ्रॉम द पास्ट एग्जाम्स। आई होप यू एंजॉयड लिसनिंग टू इट एंड वॉचिंग द वीडियो। थैंक यू।